What is up? क्यों उदास है सब लोग? हाँ, पबजी बैन है, मालूम है ना? अब फ्री फायर का गाना बनाएंगे ना? ओपी नहीं मालूम है तो सुन। पबजी हो गई बे, अब फ्री फायर खेलूंगा, रातों को नहीं चैन, अब फ्री फायर खेलूंगा, क्लैश स्क्वाड में जाके नंबर 1 में ले लूंगा, अकेला जाके पूरी स्क्वाड को पेलूंगा, कलाहारी पे नहीं बरमूडा जाऊंगा, स्नाइपर हाथ लेके सबको उड़ाऊंगा, ऑनलाइन लेक्चर में फ्री फायर चलाऊंगा, चिकन डिनर नहीं पूजा करवाऊंगा। बहुत बना लिए पबजी के गाने, सब लोग है फ्री फायर के दीवाने, MP40 हो या AK-47 सबको लगाएंगे सही से ठिकाने। तू कैंटाउन पे लेकिन मैं फैक्ट्री के टावर पे बैठा हूँ, GF को हटा मैं खेलूंगा ये गेम, AM से PM खेले जा साथ खाली कर रात रात रात। बुया बुया तू ग्लू वॉल लगा के जल्दी से चुप जा रहा भाई ये मेरा, जख्मी हो जाने पे पास में आ जाके तुझको पकड़ के रिवाइव में करा। ओ भैया जी पबजी तो आई नहीं है, हर जगह फ्री फायर ही छाई हुई है, ज्यादा खेलेगा तो बजिया तलेगा, इसमें कोई तो